छींकना आपके शरीर का तरीका है अपनी नाक या गले से परेशान करने वाली चीजों को बाहर निकालने का। ये बिल्कुल आपकी सांस लेने की प्रणाली की स्प्रिंग क्लीनिंग जैसा है। जब धूल या पराग जैसी कोई चीज आपकी नाक की परत को परेशान करती है, तो ये आपके दिमाग को एक संकेत भेजती है। दिमाग फटाफट प्रतिक्रिया करता है, आपके शरीर को एक संदेश वापस भेजकर कहता है कि घुसपैठिए को बाहर निकालो छींक के जरिए। इस प्रक्रिया में बहुत सी मांसपेशियां शामिल होती हैं, सीना, गला और यहां तक कि आपकी पलकें भी। और इसीलिए आप छींकते समय अपनी आंखें बंद कर लेते हैं। मजेदार बात, आप नींद में छींक नहीं सकते क्योंकि आपकी छींकने वाली नसें भी सो रही होती हैं।